Hello, greetings of the day students. So here we are back again with discussion of chapter 1 part 2, that is introduction to programming. So what did we discuss last time? That was levels of programming languages. There are three levels as we discussed: high level, middle level or assembly level language, and then we have machine level or low level languages, right? So as we can see on the screen, these are the examples of these kind of languages, right? We discussed in detail. So moving on to next. Now we want to discuss characteristics of higher level language. Why do people use higher level language? Because mostly they are interactive. Interactive meaning we can provide inputs. In earlier languages, machine level and assembly level languages, to provide input was a big task. You cannot enter something for the keyboard and get the respective output. Yeah, that was a big task, but in today's languages it is a very much required and very basic task, right? Then we have in higher level languages variety of data types. We have variety of data types: integer, float, string, then dictionary, and then list, then structure, and so many of them. You will learn those in detail, but data types only means that you can handle variety of data in it. Like you can handle text, you can handle video, you can handle audio, you can handle binary, you can handle octal, whatever the type of data is coming from the users or whoever it is, you can handle it. In higher level languages, they have rich set of data supports, and then we have rich set of operators. We have, I guess, done operators in our lab. In some lab we have done, in some lab it is remaining. But operators are the thing that is used to operate between two operands. Like a simple example is a plus b, a minus b, so plus, minus, division, multiplication, these are operators, right? So as you go higher in the language, you can add, let's say, to lists, you can add to dictionaries, you can add to numbers or whatever you want to add. So as soon as you go higher, as much as you go higher in the level of language, you get more and more set of operator supports, right? And then you have flexible control structure. Control structure means you don't want to stuck to a program linearly. जैसे मैंने program execute करना start किया, मुझे last तक linearly नहीं जाना है. कुछ ऐसी ऐसी events आएंगी तो मुझे program में बार बार दोहरानी पड़ेगी. Let's say I am taking input from a user. User से एक input ले रहा हूँ और मुझे integer number चाहिए. Integer positive number चाहिए. User को वो पता नहीं है, तो user क्या करता है? Number डालता है, वो float है. Again number डालता है, तो negative number है. वो अगेन नंबर डालता है जो बहुत बिगर नंबर है, जो होल्डिंग कैपेसिटी से मेमोरी के बाहर है. ये चीजें होती रहती है, तो बार बार मुझे ये चीज दोहरानी पड़ सकती है. प्रोग्राम को कंट्रोल करना पड़ सकता है कि जब तक यूजर सही इनपुट नहीं डालेगा, प्रोग्राम क्लोज नहीं होना चाहिए. तो उसे कहते हैं कंट्रोल स्ट्रक्चर. इफ एल्स है, फॉर है, व्हाइल है, ये सारी चीजें कंट्रोल स्ट्रक्चर होती है, राइट? एंड देन वी हैव रीडेबिलिटी. रीडेबिलिटी हमने लास्ट टाइम देखा है, जैसे जैसे हम लैंग्वेज में हायर जाते हैं, रीडेबिलिटी बढ़ती जाती है. इफ यू कैन जस्ट गो बैक विद द स्लाइड. हायर लेवल लैंग्वेज प्रोग्राम अब देखिए, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि देयर इज समथिंग रिलेटेड टू ट्रायंगल एंड वी आर समथिंग डूइंग समथिंग रिलेटेड टू सरफेस. एंड इफ यू इवन नो द फॉर्मूला दैट यू नो द बेस इनटू हाइट डिवाइड बाय 2 इज द फॉर्मूला ऑफ एरिया ऑफ अ ट्रायंगल, राइट? आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं क्योंकि ये ह्यूमन लैंग्वेज के जैसा है दिखने में, नेचुरल लैंग्वेज जैसा है. आप इसमें से कुछ भी चीज प्रिडिक्ट नहीं कर सकते. They are doing something with B, there is R1, there is H, there is R1, R2, multiple MUL. Let's say we know that it's multiplication because I have explained. And then we have R1 and 2, what is hash 2? Is it something related to second topic or we don't know that, right? So, thoda understanding mein thoda sa problem hai. But, phir bhi, agar aapne kuch work kiya hua hai, background work, to aap ye samajh sakte hai. But, ye samajhna kisi ke liye bhi almost near to impossible hai. Unless and until you have designed this board, right? सो रीडेबिलिटी किस में बढ़ती जाती है? जैसे जैसे हम हायर लैंग्वेज में जाते हैं, हमारी रीडेबिलिटी बढ़ती जाती है. ओके, देन वी हैव मॉड्यूलरिटी. मॉड्यूलरिटी का मतलब होता है चीजों को पार्ट्स में डिवाइड करना. जो पहले वाली लैंग्वेजेस होती थी, मशीन लेवल लैंग्वेज और असेंबली लेवल लैंग्वेज, उसमें चीजों को एक ही प्रोग्राम में सॉल्व करने का अप्रोच रखते थे, क्योंकि दो प्रोग्राम को लिंक नहीं कर सकते थे. पर जैसे जैसे हम आगे आगे हायर लेवल लैंग्वेजेस प्रोग्राम में जाते रहते हैं, जावा है, पाइथन है, एंड प्रॉब्ली आल्सो सी, यू डोंट राइट सिंगल प्रोग्राम, यू राइट सेट ऑफ प्रोग्राम्स. मॉड्यूलरिटी क्या होती है, कैसे चीजों को ब्रेक करते हैं,
जैसे कि एक बड़ा सा प्रोग्राम बनाना है, जैसे कि एक बड़ी ऑपरेटिंग सिस्टम बनानी है, तो कोई लेफ्ट क्लिक का प्रोग्राम डिजाइन करेगा, कोई राइट क्लिक का करेगा, कोई स्टार्ट मेनू का करेगा, कोई कोई एक ब्राउजर बनाएगा। सो ऑपरेटिंग सिस्टम ऐसे ही नहीं बनती है, बहुत सारे मिलियंस ऑफ स्मॉल प्रोग्राम्स होते हैं उसमें, मिलियंस, राइट। सो जिसे कहते हैं मॉड्यूलरिटी। सो व्हेन यू ब्रेक डाउन थिंग्स इनटू स्मॉल पार्ट्स एंड यू गैदर इट फॉर अ बिगर टास्क, दैट इज कॉल्ड अ सॉफ्टवेयर। एंड सॉफ्टवेयर को प्रिपेयर करने के लिए जो एक कैरेक्टरिस्टिक चाहिए होती है उसे मॉड्यूलरिटी कहते हैं, यानी चीजों को ब्रेक डाउन करना। वो हायर लेवल लैंग्वेजेस में प्रोवाइडेड होती है। देन ऑब्वियसली दे हैव फाइल हैंडलिंग। पुरानी चीजों में फाइल हैंडलिंग नहीं होता था, पुरानी लैंग्वेजेस में, लोअर और मिडल लेवल लैंग्वेजेस में। हायर लेवल लैंग्वेजेस फाइल के साथ इजीली कम्युनिकेट कर सकती हैं। सो व्हेन यू स्विच डाउन योर कंप्यूटर एंड व्हेन यू कम बैक, अगर आपको कहीं से स्टार्ट करना है कि मैं कहाँ था, तो आप उस फाइल में से स्टार्ट कर सकते हैं। लेट्स से यू आर रीडिंग अ फाइल, आपको फाइल रीड करके, बहुत बड़ी फाइल है, लेट्स से देयर आर लैक्स ऑफ नंबर्स, आप उसकी एवरेज फाइंड कर रहे हैं, पर आपको सडनली 50,000 नंबर्स के बाद आपको लेट्स से कंप्यूटर स्विच ऑफ करना है। सो यू कैन जस्ट पॉज योर प्रोग्राम, सेव वॉट एवर यू हैव डन इन टू फाइल, एंड वैन यू कम बैक यू कैन पिक इट अप फ्रॉम दैट। सो ये फाइल हैंडलिंग का एक बेनिफिट है। सो वी डू फाइल हैंडलिंग। एंड देन वी हैव मेमोरी मैनेजमेंट, दे हैव वेरी एक्सेलेंट मेमोरी मैनेजमेंट हायर लेवल लैंग्वेजेस। वॉट एवर इज नॉट नीडेड, वॉट एवर इज नॉट यूज बाई द यूजर, दे जनरली सेव। इवन इफ यू डिफाइन इंटीजर इन सी प्रोग्राम एंड इफ यू हैव नॉट यूज दैट इंटीजर, कंप्यूटर नोज यू, इट विल शो वार्निंग ऑन द स्क्रीन दैट यू हैव डिफाइंड एन इंटीजर एंड यू हैव नॉट यूज इट फॉर एनी पर्पज। सो उसका मेमोरी मैनेजमेंट बहुत अच्छा होता है, जो चीज़ें उसे नहीं चाहिए वो डंप कर देते हैं, जो चीज़ें उसे चाहिए वो लोग यूज करते हैं। और जनरली जैसे जैसे हम हायर लेवल लैंग्वेजेस में जाते हैं, चीज़ें इनफाइनाइट लूप में जाना स्टॉप कर देती है। इनफाइनाइट लूप क्या होता है कि हम मेमोरी को या कंप्यूटर को कुछ ऐसा टास्क दे देते हैं जो हमेशा के लिए करता है, तो इट नेवर स्टॉप्स। सो पुराने लैंग्वेजेस में ये चीज़ें दिखना मुश्किल था, पर जैसे जैसे हम हायर लेवल लैंग्वेजेस प्रोग्रामिंग की तरफ जा रहे हैं, वहाँ पे वो चीज़ दिख जाती है। इट रियली शोज अप कंप्यूटर इज एन इन बींग स्मार्टर, इट विल नॉट अलाउ यू टू डू एनी थिंग इनफाइनाइटली बिकॉज इट अफेक्ट्स इट्स मेमोरी, उसकी मेमोरी उसको वो उसकी मेमोरी को चॉकअप कर देता है, इसलिए वो ऐसी चीज़ आपको अलाउ नहीं करेगा। दैट इज कॉल्ड अ मेमोरी मैनेजमेंट, इट हैज़ वेरी एक्सेलेंट मेमोरी मैनेजमेंट। सी एंड अपकमिंग अदर लैंग्वेजेस विल लर्न इट। एंड देन इंटरफेस टू अदर लैंग्वेजेस, यस इंटरफेस टू अदर लैंग्वेजेस, इंटरफेस टू अदर लैंग्वेजेस यानी आपने कोई एक प्रोग्राम सी में लिखा हुआ है, लेट से फ्यूचर में आप जावा प्रोग्रामिंग में शिफ्ट होते हैं और आपको सेम चीज जावा प्रोग्रामिंग में भी करनी है या उसका यूज करना है। मैंने एक प्रोग्राम लिखा सी में, वो ऑड या इवन नंबर मुझे फाइंड करके देता है, फिर मैं जावा प्रोग्राम लिखना चाहता हूँ जिसमें मैं ऑड नंबर्स का समेशन कर रहा हूँ, तो मुझे कौन सा प्रोग्राम चाहिए होगा, ऑड नंबर है कि इवन नंबर है, चेक करने वाला प्रोग्राम कि जो मैंने सी में लिखा हुआ। तो जावा में ऐसे लाइब्रेरी सपोर्ट्स हैं कि जिससे आप उसको सी प्रोग्राम को इम्पोर्ट कर सकते हैं और फ्यूचर जावा प्रोग्रामिंग के लिए यूज कर सकते हैं, विच इज़ वेरी यूजफुल। इंटरफेस टू अदर लैंग्वेजेज यानी एक चीज़ आपने कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में की है जो आप दूसरे कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में यूज कर रहे हैं, दैट इज वेरी मच इंपॉर्टेंट एंड दैट इज वेरी मच रिक्वायर्ड। एंड देन वी हैव अवेलेबिलिटी ऑफ लाइब्रेरी सपोर्ट, लाइब्रेरी सपोर्ट फुल्ली अवेलेबल है, यानी कि आपको सारी चीज़ें खुद करने की जरूरत नहीं है, जो बहुत ही वाइड स्प्रेड और बहुत ही फेमस चीज़ें हैं वो उसकी लाइब्रेरी लोग बना देंगे ऑलरेडी। जैसे कि हम ऑलरेडी कुछ लाइब्रेरीज यूज करते हैं सी में, हम यूज करते हैं कॉर्नियर डॉट एच यानी कंसोल इनपुट आउटपुट डॉट एच, वो लाइब्रेरी सी ने ही बनाई हुई है क्योंकि वो बहुत नीडेड और बेसिक है, राइट। फिर मैथ डॉट एच लाइब्रेरी है जो स्क्वायर रूट फाइंड करने के लिए, साइन फंक्शन के लिए, टैन फंक्शन के लिए, सारे भी जो साइन कोसाइन फंक्शन है उसके लिए यूज होती है। कभी कभी आपको एवरेज फाइंड करनी है तो उसकी भी कोई लाइब्रेरी होगी, आपको फाइल हैंडलिंग करना है तो उसकी भी कोई लाइब्रेरी हो सकती है, राइट। सो ये सारी जो चीज़ें हैं जो बहुत वाइड स्प्रेड है वो लोगों ने ऑलरेडी बना के रखी हैं, तो आपको उसमें छोटा छोटा प्रोग्रामिंग करने की जरूरत नहीं। सो लाइब्रेरी सपोर्ट इसीलिए बहुत जरूरी है और जो हायर लेवल लैंग्वेज में होता है, ओके। एंड देयर आर सपोर्टिंग टूल्स, या हम कौन सा IDE यूज कर रहे हैं, राइट नाउ वी आर यूजिंग टर्बो C++ प्रॉब्लम एंड सम ऑफ द लैब्स हैव मूव्ड ऑन टू कोड ब्लॉक्स। सो टर्बो C++ है, कोड ब्लॉक्स है, डेव C++ है, ये सारे एडिटर्स हैं और इसके सपोर्टिंग टूल्स हैं। हम कंपाइलर कौन सा यूज करते हैं, GNU/GCC कंपाइलर यूज करते हैं। इसके अलावा बहुत सारे कंपाइलर आते हैं, ऐसे कंपाइलर्स के जो यूज हो सकते हैं, यानी कि अगर हम एक कंपाइलर से परेशान हैं तो हम दूसरे कंपाइलर में स्विच ऑन कर सकते हैं, राइट। सो इसे कहते हैं सपोर्टिंग टूल्स। ये सारी चीजें हायर लेवल लैंग्वेजेस में अवेलेबल है, ओके। सो ये कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ हायर लेवल लैंग्वेज। एंड नाउ वी मूव ऑन टू प्रोसीजरल वर्सेज ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, प्रोसीजरल वर्सेज ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड। OOP स्टैंड्स फॉर, विल सी इट इन नेक्स्ट स्लाइड। लेट्स से
हाँ या पीओपी स्टैंड्स फॉर प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, जिसमें प्रोसीजर कैसे हो रही है वो इम्पोर्टेंट चीज है. एंड देन वी हैव ओओपी, ओओपी स्टैंड्स फॉर ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, जिसमें फोकस ऑब्जेक्ट्स पे है, प्रोसीजर कौन कर रहा है उस पे है. ठीक है, अगेन अर्लियर में हमारा फोकस था प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, प्रोसीजर कैसे हो रही है उस पे है. ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का फोकस है प्रोसीजर कौन सा ऑब्जेक्ट कर रहा है वो. ओके सी सेम थिंग इट इज डन ओवर हियर, प्रोसीजर पे है एम्फसाइज एंड ओ एम्फसाइज ऑब्जेक्ट. राइट, एग्जाम्पल है याद रखना है सी इज ए प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, वहां पे हम वन बाय वन चीजें प्रोसेस करते हैं प्रोसीजर के फॉर्म में. राइट, सो इट इज पी ओ पी लैंग्वेज. एंड देन जावा इज प्योर ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज, जावा में ऑब्जेक्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है. सो व्हेन वी विल लर्न जावा विल सी व्हाट इज ओओपी. एडवांटेज एडवांटेज क्या है प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के, इट इज वेरी स्पीडी, इट इज वाइड स्प्रेड एंड इट इज अवेलेबल वर्ल्ड वाइड एंड इट इज पोर्टेबल. राइट, एंड देन ओओपी के एडवांटेज क्या है, वो अभी ग्रो हो रही है, अभी तो फाइनली वो बहुत ही ग्रो हो चुकी है, इट इज वेरी पॉपुलर, बहुत ही डिटेल प्रोग्रामिंग है, बड़े बड़े सॉफ्टवेयर बनते हैं इसमें, उसकी पॉपुलैरिटी अभी बढ़ रही है. ओके, इट इज वेरी मच पॉपुलर और उसके जो रिसोर्स अवेलेबल है लर्निंग रिसोर्स नेट पे यूट्यूब पे व्हाटएवर इज दैट, उसके प्रोग्राम्स वो बहुत ही अवेलेबल है. सो ओओपी के एडवांटेजेस ये है. राइट, बोथ आर वेरी पॉपुलर, बोथ बोथ के रिसोर्स अवेलेबल है, बट इट्स जस्ट अ मैटर ऑफ फैक्ट कि इसका एडवांटेज ज्यादा है. राइट, सो एक सिंपल एग्जाम्पल है प्रिपेयरिंग अ मैगी प्रॉब्लम टू अंडरस्टैंड प्रोसीजर ओरिएंटेड एंड ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड. वी ऑल नो हाउ टू प्रिपेयर अ मैगी. राइट, सो फर्स्ट थिंग इज टेक अ हाफ कप ऑफ वाटर इन पैन. यहाँ पे ध्यान देना है हमें कि ये जो अंडरलाइन और बोल्ड चीजें हैं वो क्या कह रही है. सी टेक यानी मुझे प्रोसेस करनी है कुछ लेने की, हीट यानी मुझे कुछ प्रोसेस करनी है गर्म करने की. देन आई हैव टू डू द प्रोसेस ऑफ एडिंग समथिंग. व्हाट वी आर डूइंग इज व्हेन द वाटर कम्स टू बॉइल हमें क्या करना है, नूडल्स एड करने हैं पैन में. राइट, सो हमारा फोकस किस पे है, प्रोसेस पे. टेक हीट एड देन कवर. ओके, देन अनकवर समथिंग एंड देन एड समथिंग अगेन देन मिक्स इट. ओके, देन स्विच ऑफ समथिंग. ये सारी क्या है, प्रोसेसेस है. तो हमारा अगर फोकस प्रोसेसेस पे है तो उसे क्या कहते हैं, प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग. और अगर हमारा फोकस किस पे है, ऑब्जेक्ट्स पे है, यानी कि लेट्स से सेम, ये दोनों सेम प्रोसेस है, मैंने कॉपी पेस्ट की हुई है अगर आप ध्यान से देखेंगे तो. ठीक है, बट अब मैंने हाईलाइट वाली चीजें अलग कर दी. जैसे अब मेरा फोकस टेक पे नहीं, अब मेरा फोकस है कप पे है और अब पैन पे है. कप और पैन क्या है, ऑब्जेक्ट्स है जिससे मैगी प्रिपेयर होती है. यहाँ पे टेक हीट एड कवर अनकवर एड मिक्स और स्विच ऑफ, ये सारी चीजें क्या है, ये प्रोसीजर्स है जो मैगी प्रिपेयर करने के लिए जरूरी होती है. और यहाँ पे कप पैन अगेन कमिंग पैन देन वी नीड वाटर वाटर देन वी नीड नूडल्स. राइट, देन वी नीड अ लिड. ओके, और देन वी नीड लिड अगेन एंड अ टेस्ट मेकर अलग से जो मसाला होता है. देन वी नीड अ पैन सी एंड द गैस एंड द वाटर अगेन. राइट, ये सारी जो चीजें हैं ये ऑब्जेक्ट हैं जो मैगी प्रिपेयर करने के लिए चाहिए होते हैं. OOP और POP का डिफरेंस समझना बहुत जरूरी है, इसलिए मैंने ये एग्जाम्पल इंक्लूड किया है. इट लुक्स फनी बट यू हैव टू अंडरस्टैंड द कंसेप्ट ऑफ इट. राइट, कि ऑब्जेक्ट क्या होते हैं और प्रोसीजर क्या होती है. राइट, सो दिस वॉज POP एंड OOP, वेरी इंपॉर्टेंट. एंड सिमिलरली दो अलग प्रोग्रामिंग पैराडिग्म्स हैं, प्रोसीजर तो हमने सीख लिया है, प्रोसीजर ड्रिवन प्रोग्रामिंग और इवेंट ड्रिवन प्रोग्रामिंग. प्रोसीजर ड्रिवन में इंपॉर्टेंट क्या होता है, प्रोसीजर. सिमिलरली इवेंट ड्रिवन में इंपॉर्टेंट क्या होता है, इवेंट्स, जैसे कि माउस क्लिक है, ये है वो है. यानी कि आप इसका सिंपल एग्जांपल समझ सकते हैं, वॉशिंग मशीन है, जो भी छोटी छोटी चीजें हैं, टीवी वगैरह है. टीवी स्विच ऑन कब होता है, व्हेन वी क्लिक ऑन अ पावर बटन. उसमें जो छोटे छोटे प्रोग्राम्स होते हैं इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेज में, वो इवेंट ड्रिवन प्रोग्रामिंग पे काम करते हैं. राइट, इसके अलावा GUI प्रोग्राम्स होते हैं, वो कौन सी लैंग्वेज में लिखे जाते हैं, VC++, VB एक्सेट्रा. ये सारी लैंग्वेजेस छोटे छोटे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में, कार है, वॉशिंग मशीन है, टीवी है, इन सब में यूज होती है. और उनका फोकस इवेंट पे होता है, अगर कोई इवेंट होती है तो ही वो चीज होगी, तो ही वो प्रोग्रामिंग होगी. ये प्रोसीजर है और विदाउट कोई इवेंट रन होती है, सो उसे प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग कहते हैं. राइट, सो वी डिड दो प्रोग्रामिंग हमने किए, POP एंड OOP, एंड देन वी शिफ्टेड टू प्रोसीजर ड्रिवन प्रोग्रामिंग एंड इवेंट ड्रिवन प्रोग्रामिंग. प्रोसीजर ड्रिवन में प्रोसीजर इंपॉर्टेंट है, ओके. हम यहाँ पे सी प्रोग्रामिंग का एग्जांपल लेते हैं. और यहाँ पे GUI की लैंग्वेजेस है VCC+, VB एक्सेट्रा, और वो यूज कहाँ होता है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में. राइट, सो फर्दर हम देखेंगे प्रोग्रामिंग क्या है और उसको कैसे डिकअप करते हैं. टिल नाउ आई थिंक इट्स ओके. राइट, हैव अ गुड डे.